हेलो गाइस, आज हम लोग ये गेम वापस से खेलने जा रहे हैं गाइस। और हाँ गाइस, अगर आपको ये गेम का लिंक चाहिए तो गाइस आप कमेंट बॉक्स में गाइस आप ले सकते हैं। और गाइस आप ये कार के ऊपर लुक कीजिए गाइस, ये कार कितनी अच्छी लग रही है गाइस। और गाइस आपको गाइस ये गेम जो है ना गाइस, अभी हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं गाइस। आ जाए गाइस, हम लोग खेलते हैं। वाओ गाइस, कितना गाइस अभी रेस स्टार्ट हो चुकी है गाइस मुझे इनसे आगे निकलना है गाइस। आप इसके ऊपर गौर कीजिए गाइस, ये कितना कितना वो हो रहा है गाइस, कितनी थोड़ी सेकंड में गाइस ये 100 की स्पीड में पकड़ लेती है गाइस। वाओ गाइस, मैंने एक बंदे को डिफीट कर दिया। यस, कितनी ऊपर उछल रही है गाड़ी मेरी। वाओ, ओ शिट गाइस, क्या ये मेरी गाड़ी ने घूमी है गाइस। और गाइस अगर आपको गाइस ये गेम अच्छी लगे तो गाइस प्लीज एक लाइक कीजिएगा। और गाइस ये देखिए गाइस, मैं कैसे इनसे आगे निकल रहा हूँ गाइस अभी मैं 6 नंबर पे हूँ गाइस। अभी गाइस मुझे फर्स्ट लेना है गाइस, कैसे भी करके। गाइस आप देख सकते हैं गाइस मैं कितना आगे पहुँच चुका हूँ गाइस। अभी गाइस ये मैं पीछे क्यों जा रहा हूँ गाइस। चलो गाइस, मैं 32 पे आ गया गाइस आ जाए गाइस, अभी चलते हैं आगे गाइस, इसे भी हराना है मुझे। यस, मैं फर्स्ट पे आ गया आखिरकार गाइस। अभी गाइस ये रेस फिनिश होने तक गाइस मुझे फर्स्ट पे रहना है गाइस, वरना गाइस मैं आउट हो सकता हूँ गाइस। अभी हम लोग गाइस खेलना स्टार्ट रखते हैं गाइस, अभी थोड़ी सी रहती है बस। और गाइस अभी हम लोग गाइस वो करने वाले हैं गाइस। यस गाइस, फिनिश हो चुकी है गाइस। अभी सेकंड रेस स्टार्ट होने वाली है गाइस, उसमें भी मुझे फर्स्ट लेना है। यस, उसके पास गाइस कितनी तगड़ी गाड़ी है गाइस, मेरी भी मगर गाइस कम नहीं है। अब गाइस टेंशन नहीं ले, मैं जीतूंगा ही। और गाइस ये देखिए गाइस मेरी गाड़ी। अगर गाइस आपको भी ये गेम गाइस आपको अच्छी लग रही है तो गाइस लाइक एंड सब्सक्राइब गाइस बनता है गाइस। अगर आपने नहीं किया तो गाइस प्लीज कर दीजिएगा लाइक एंड सब्सक्राइब गाइस। और गाइस अभी मैंने फर्स्ट इसमें भी लेना है गाइस, मगर गाइस अगर आपको लगता है मैं ले लूँगा तो गाइस एक लाइक कर देना गाइस। यस गाइस, उसे डिफीट करके गाइस मैं आगे निकल चुका हूँ। और गाइस अभी मैं फर्स्ट पे आ चुका हूँ गाइस। अभी आप गाइस देखिएगा गाइस, ये रेस में भी मैं गाइस फर्स्ट लूँगा ही। और गाइस अगर आपको मेरा गेम प्ले अच्छा लग रहा है तो गाइस एक सब्सक्राइब कर देना। यस, मैं पहुंच जाऊंगा। पानी तक क्यों ये रास्तों में भाई, आज वो तो पीछे रह गया होगा, पता नहीं अब कहाँ पे। ओ भाई गाइस, सही में मैं डर गया था गाइस, ये अचानक से आया वापस मर गया गाइस। ये सीन फनी था गाइस। आ जाए अभी गाइस, ये रेस को भी फिनिश करते हैं। ओके गाइस, अभी ये रेस गाइस फिनिश होने ही वाली है, बस अभी थोड़ी सी रहती है। ओ शिट, थैंक गॉड मेरी गाड़ी टूटी नहीं। यस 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 गाइस, अगर आप ये सोच रहे गाइस मैं इसे बार बार ये घुमा क्यों रहा हूँ गाइस, अगर आप ये सोच रहे तो मैं आप टेंशन नहीं लीजिए, मैं इसका भी जवाब लूँगा। मगर ये मेरे से आगे क्यों निकल गया। पीछे हो नूबड़े, पीछे हो चुपचाप यार। यस गाइस, अभी अगर आप गाइस ये सोच रहे तो गाइस मैं आपको इसका भी जवाब दे देता हूँ गाइस। ये इसे घुमाने से ना गाइस, ये जो आपको ऊपर नजर आ रहा होगा गाइस, ये फुल हो जाता है गाइस इसे घुमाने से गाइस। अभी ये रेस फिनिश होने वाली है, अभी पता नहीं थोड़ा
कितना रास्ता बाकी है गाइज। मगर गाइज ये गाड़ी अगर आप ये सोच रहे हैं ये गाड़ी इतनी ये ऐसी मिली है गाइज, आप गलत फहमी में मगर गाइज। और गाइज अगर आपको इसका जवाब चाहिए तो